अक्सर गाड़ियों के अंदर आपने देखा होगा कि सिलेंडर 1 2 3 4 का कोड आता है, या रैंडम मिसफायर का कोड आता है, या मल्टीपल मिसफायर का कोड आता है। तो इस दौरान आपकी गाड़ी के प्लग भी खराब हो सकते हैं, आपकी गाड़ी के इंजेक्टर भी खराब हो सकते हैं, इंजेक्टर और कोयल की करंट का भी मसला हो सकता है, और इसके अलावा आपकी गाड़ी के टेपर का भी मसला हो सकता है। और एक और चीज़, जैसा कि इस गाड़ी का पिस्टन टूट गया, रिंग टूट गई, और उसने 1 नंबर बॉल वाली जगह जो है पिस्टन डैमेज कर दिया, और 2 3 4 ठीक हैं। तो आप ये चीज़ें लाजमी चेक करें, वक्त पर अपनी गाड़ी का काम करवाएं ताकि इस नुकसान से बचा जा सके। आल शरीफ आटो के खिलाफ।